एक गरीब किसान अपने खेत में फसल देख रहा था। तभी कई बड़े काले कीड़े खेत पार टूट पड़े। किसान परेशान हो गया। तभी एक छोटी सी चिड़िया आई। उसने अपने दोस्तों को बुलाया। सब चिड़िया मिलकर कीड़े चुन गई। फसल बांट गई। किसान खुश हो गया। उसने चिड़िया का शुक्रिया अदा किया। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।